अगर किसी को बहुत ज्यादा खांसी हो रही हो या दवाई करने पर उसकी खांसी ठीक नहीं हो पा रही हो, तो उसको चाहिए जो हजरत ने बताया इन बातों पर अमल करे, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल उसकी खांसी ठीक हो जाएगी। वीडियो को आगे शेयर लाजमी कीजिए। खांसी से नजात हासिल करना चाहते हैं तो ठंडे ठंडे मशरूबात भी आपको छोड़ना पड़ेंगे भाई। ठंडे मशरूबात, मुरक्कन ग़िज़ाएँ, तेल वाली ग़िज़ाएँ, बाहर की अशिया, अब ये सब इज्तिनाब करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। चलें वजीफ़ा भी मैं अर्ज़ कर देता हूँ। इसके लिए आपने ला इलाहा इल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु ये आपने पढ़ना है 66 मरतबा, 66 टाइम्स। सही है, पढ़कर आप अपने ऊपर दम कर लें, या घर में अगर किसी फर्द को खांसी है तो उस पर दम कर दें। अल्हम्दुलिल्लाह खांसी ये खत्म हो जाएगी इंशाअल्लाहुल करीम।